नेम इज मानेगी मस्ती। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एस्ट का साउंड। तो अगर हम लोग बी फ्रंट में ला देंगे तो हो जाएगा बेस्ट। तो हम लोग लिखते हैं यहाँ पे बेस्ट। अगर हम लोग फ्रंट में जे ला देंगे तो हो जाएगा जेस्ट। अब हम लोग फ्रंट में ला देंगे न ला देंगे तो हो जाएगा नेस्ट। अगर हम लोग टी लगा देंगे फ्रंट में तो हो जाएगा टेस्ट। अगर हम लोग फ्रंट में लगा देंगे आर तो हो जाएगा रेस्ट। अगर हम लोग फ्रंट पे लगा देंगे वी तो हो जाएगा वेस्ट। अगर हम लोग फ्रंट में लगा देंगे व नहीं डब्ल्यू तो हो जाएगा वेस्ट। सही बताइए सारे दिमाग में। तो अगर हम लोग फ्रंट में Z लगा देंगे तो हो जाएगा जेड्स। अगर हम लोग फ्रंट लगा देंगे पी पेस्ट। इसका तो ये हो गया हमारा एस्ट का साउंड। ये आप लोग देख सकते हैं हमारा एस्ट का साउंड। तो बाय बाय, मारने की मस्ती।